नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं समाचार 24/7 न्यूज। सवालों के घेरे में मुड़िया मेला फंस चुका है। आपको बता दें कि मुड़िया मेला में करोड़ों श्रद्धालु गोवर्धन गिरिराज महाराज की परिक्रमा लगाने आते हैं, तो वहीं पर उनकी सुरक्षा के लिए चाक चौबंद इंतजाम किए हुए हैं और वहीं परिक्रमा मार्ग में बाइक, ई रिक्शा और अन्य गाड़ियों का प्रवेश रोक दिया गया। वहीं पर RJ 29 CB 4556 गाड़ी परिक्रमा मार्ग में फर्रा के भरती हुई नजर आई। दोस्तों, एक चीज़ और, क्योंकि परिक्रमा मार्ग में दर्जनों CCTV कैमरा लगे हुए हैं, इनकी मॉनिटरिंग लखनऊ से हो रही है, फिर भी किसी आला अधिकारी को संज्ञान में ये चीज़ नहीं आई कि गोवर्धन परिक्रमा मार्ग में यह कार किस पॉइंट से और कहां से अंदर प्रवेश कर गई। आपको मैं रिपोर्ट दिखाता हूँ, हमेशा बने देखते रहिए। मुड़िया मेला में प्रशासनिक नाकामी।